अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय माइक्रोवेव क्वीन ज़ाहिरा यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज हम सैंडविच बनाने वाले हैं।
तो देखो फ्रेंड, मेरे ग्रिल सैंडविच बन के तैयार हो गए। आप भी इसे गरम गरम एंजॉय कीजिए। माइक्रोवेव क्वीन ज़ाहिरा मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ऐसे ही नए नए रेसिपी के साथ मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।